ये देखो हमने कितने सारे टॉयज कलेक्ट किए हैं बच्चों, बहुत सारे टॉयज। वो ये क्या मिला? वाह, ट्रैक्टर है क्या ये? वाह ट्रैक्टर है, वाह। चलो इसको टोकरी में रखते हैं। ये कितना प्यारा ट्रैक्टर है। चलो ट्रैक्टर थोड़ा चल के दिखा। ओह ये तो गिर गया। चलो आ जाओ, तुमको टोकरी में रख लेते हैं। चलो प्यारे ट्रैक्टर, वो बहुत बढ़िया ट्रैक्टर है ये। चलो देखते हैं हमें कौन सा टॉयज मिलता है। ओह ये कौन सा टॉयज है? वाह ये तो बुगाती कार है। ये काफ़ी बढ़िया है, देखो कितना प्यारा कलर है इसका। चलो बुगाती कार तुम भी चलो, तुमको भी कलेक्ट करेंगे हम। ओह बहुत ही बढ़िया चल रही है बुगाती कार। चलो आ जाओ टोकरी में। वाह वेरी नाइस। हो येलो कलर की बुगाती कार, ये तो रोड पे है। ये तो बढ़िया है। लो तुम चलाओ इसको, टॉयज को। चलो चलाओ। चलो बच्चों हम दूसरे टॉयज को ढूंढते हैं, देखते हैं हमें क्या मिलता है। ये क्या है? वाह डायनासोरस वाली गाड़ी, यानी कि जू गाड़ी है ये बच्चों। बहुत ही प्यारा कलर, येलो कलर का है और ब्लू कलर का, इसमें रेड कलर का डायनासोरस बैठा है। चलो प्यारे डायनासोरस आ जाओ। चलो तुमको भी हमने कलेक्ट कर लिया। वाह वेरी नाइस। ओह हमें एक और टॉयज दिखा। ये क्या है? प्यारा एक्टिवा, कितना प्यारा कलर है इसकी। चलो एक्टिवा तुम्हारा हैंडल सीधा करते हैं और तुमको चलाते हैं। वाह ये प्यारे एक्टिवा, चल के दिखाओ थोड़ा बढ़िया से। वाह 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 वाह। वो तुम बार बार गिर गए, फिर से गिर गए, बार बार गिर जाते हो। चलो तुमको भी कलेक्ट कर लिया हमने। चलो अब ढूंढते हैं दूसरे टॉयज को। ओह ये क्या है? ये तो थॉमस ट्रेन है, बढ़िया वाला ट्रेन। कितना प्यारा स्माइल कर रहा है। वाह टिन टिनिंग। चलो थॉमस ट्रेन तुमको भी हम कलेक्ट करेंगे। तुम कितने प्यारे ट्रेन हो, तुम बहुत अच्छे से चलते हो। चलो ओ तुम भी गिर गए। चलो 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 टोकरी में आ जाओ, तुमको भी कलेक्ट कर लिया हमने। चलो देखते हैं अब क्या मिलता है। ओह ये क्या है? ये तो जेसीबी लग रही है। हाँ ये जेसीबी है। जेसीबी तुम यहाँ क्या कर रहे हो? चलो टेंग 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 टेंग, आ जाओ जेसीबी। चलो तुम मिट्टी की खुदाई करते हो, प्यारे जेसीबी। वाह वेरी नाइस, बढ़िया वाला जेसीबी, येलो कलर का। वाह वेरी नाइस। ओह ये कौन सा टॉयज है? वाह 4 पहिए वाली बाइक। ये काफ़ी बड़ी बाइक है बच्चों, देखो कितनी प्यारी बाइक है, मेरी प्यारी बाइक। चलो के दिखाओ थोड़ा। ओ वाह वेरी नाइस। चलो तुम भी आ जाओ, तुमको भी कलेक्ट कर लिया हमने। ये कौन सा टॉयज दिख रहा है हमें बच्चों? ये भी क्या फिर छोटा टॉयज है। वो डांसिंग वाली गाड़ी, ये डांस करता है। चलो इसकी डांस दिखाते हैं। ओ वाह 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 वेरी नाइस। चलो आ जाओ। ओह पलट गई। ओ वाह चलो तुम भी आ जाओ टोकरी में। वेरी नाइस। अभी हम ढूंढेंगे दूसरे टॉयज को, देखते हैं दूसरा टॉयज कहाँ है, कहाँ मिलता है दूसरा टॉयज। वो बच्चों हमें कुछ दिखा, वो वाला टॉयज, ये लगता है बॉम्बे बस है। वाह ग्रीन कलर का बॉम्बे बस जो घास में छुपा है। वाह वेरी नाइस। उनको हम रोड पे चलाएंगे। ओह चलो तुमको भी कलेक्ट करते हैं टोकरी में। वाह वेरी नाइस।